हे पितरों, आपकी मुक्ति के लिए मैंने जो संकल्प लिया था अब वो पूरा हुआ। माता पार्वती, भगवान भोले शंकर तथा ब्रह्मा जी की कृपा से माता गंगा यहां तक आ पहुंची है। पुत्र भगीरथ, तुम धन्य हो, तुम्हारे कारण हमें मोक्ष प्राप्त हो रहा है, हमें मुक्ति मिल रही है। तुम धन्य हो पुत्र, तुम धन्य हो। हे माता, हे पतित पावनी, आपके समक्ष जो ये असंख्य राग के ढेर पड़े हैं वह कपिल ऋषि के शाप से भस्म हुए मेरे पूर्वज हैं। इनके अकाल मृत्यु के कारण ही मुझे आपको यहां तक लाने का कष्ट देना पड़ा। हे माता, अब इनका उद्धार कीजिए, इनका उद्धार कीजिए माता। पुत्र भगीरथ, अपने कल्याण के लिए तो हर व्यक्ति प्रयास करता है, किंतु दूसरों के कल्याण के लिए जो प्रयास करता है वो राजर्षि भगीरथ कहलाता है। इसके पश्चात अब संसार मुझे भी भगीरथी के नाम से जानेगा। पुत्र, अब तुम्हारा नाम ही मेरी पहचान बनेगा। तुम्हारी इच्छा अनुसार मैं तुम्हारे पूर्वजों को सदगति प्रदान करती हूं। देवी भुवनेश्वरी, आपकी कृपा से देवी गंगा ने सागर के पुत्रों का उद्धार कर दिया। वे स्वयं एक विशाल सागर में बदल गई। हां महादेवी, भगवान शिव की जटा की एक लट से जो छोटी सी गंगा की जलधारा निकली वो लोक कल्याण के कारण विशाल होती गई और गंगा सागर कहलाई। हाँ महादेवी, सत्य वचन, संसार देवी गंगा की घटना को जिस भी रूप में देखे किंतु उसकी वास्तविकता मैंने देखी है। मुझे तो मुनि कपिल के क्रोध में आपकी शक्ति के दर्शन हुए। हाँ महादेवी, कपिल का श्राप भी मैं ही हूं, गंगा का अवतरण भी मेरी ही इच्छा से हुआ है। मैं पराशक्ति हूं, आदि शक्ति हूं, ब्रह्म की शक्ति हूं, दक्ष प्रजापति के यज्ञ का विध्वंस भी मेरी ही शक्ति से हुआ था। सती बनकर मैंने ही आत्मदाह किया था और संसार में पुत्री के प्रति पिता के अन्याय को चुनौती दी थी। हिमालय में तपस्या के समय
जिस पार्वती से हिम की शीतलता भी पराजित हो गई थी वो मेरी शक्ति थी। तारकासुर का वध 7 माह के बालक कार्तिकेय ने किया था, वो मैं थी, केवल मैं। दानवी शक्तियों के विनाश के लिए महिषासुर मर्दिनी बनकर दुर्गा के रूप में मैंने अवतार लिया। काली बनकर मैंने ही चंडमुंड का नाश किया। नारी शक्ति, नारी की मर्यादा, जब जब संकट में पड़ी है मैं अवतार लेती हूं। हे महादेवियों, आप सब ब्रह्मा विष्णु महेश सूर्य चंद्र और नक्षत्र मेरी ही देन है। मैं ही दुर्गा हूं, मैं ही लक्ष्मी हूं, मैं ही सरस्वती हूं, मैं मां शक्ति हूं।